everybody. Welcome to my YouTube channel Reality Check. Here I will be debunking all kinds of myths and I will uncover the facts behind these myths. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे myth regarding cracking our knuckles and joints causes arthritis. हम सब ने कभी ना कभी ये ज़रूर सुना होगा कि उंगलियां बजाने से, घुटने फोड़ने से अर्थराइटिस होता है। इनफैक्ट मैं तो कुछ लोगों को ये कहते तक सुनी हूँ कि इन सब की वजह से हमारे आँखों की रोशनियाँ तक कमज़ोर हो जाती हैं। बट लेट मी टेल यू वन थिंग, दिस इज़ अ मिथ। द फैक्ट इज़ इन दोनों बातों का कोई कनेक्शन ही नहीं है। हाँ, आप ये ज़रूर बोल सकते हो कि जिन्हें अर्थराइटिस है उनके जॉइंट्स क्रैक करते हैं, क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड आती है। लेकिन अगर आप अपने जॉइंट्स को क्रैक या पॉप करते हो उस वजह से आपको अर्थराइटिस होगी, ये बोलना बिल्कुल ही गलत है। इन दोनों बातों का कोई कनेक्शन ही नहीं है। अब हम बात करते हैं वो क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड जो उंगलियां बजाने वक्त हमें सुनाई देती है, उसका रीज़न क्या है। इसे जानने के लिए हमें ये समझना होगा कि जॉइंट्स क्या है। सो जॉइंट इज़ द प्लेस वेयर टू बोन्स अटैच गिविंग अस द एबिलिटी टू मूव अ बॉडी पार्ट। जॉइंट्स वो पॉइंट्स हैं जहाँ दो बोन्स आपस में अटैच होती हैं और इन जॉइंट्स के सराउंड एक फ्लूइड होता है जिसे हम साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, विच लुब्रिकेट्स आवर जॉइंट्स ताकि हमारा जॉइंट्स बिना आपस में घिसे आराम से मूव कर सके। और जब हम अपने जॉइंट्स को पुल करते हैं या बेंड करते हैं तो इस साइनोवियल फ्लूइड में एक निगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है जिस वजह से नाइट्रोजन बबल्स का फॉर्मेशन होता है। और जब ये नाइट्रोजन बबल्स ब्रस्ट करते हैं तो ये क्रैक और पॉप साउंड सुनाई देता है। तो हाँ दोस्तों, हमें डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि पुल या बेंड करने से हमें अर्थराइटिस होगा। लेकिन हाँ, एक्सेसिव ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। अगर आप इसे एक्सेस करते हो तो ये आपके जो प्रोटेक्टिव कशनिंग है उसे हार्म कर सकता है। बट लाइक एवरीथिंग एल्स इन लाइफ, moderation is the key when it comes to our cracking joint tendencies too. So guys, I really hope you must have understood the reason behind this myth. In my next video, I will be debunking another myth. To know such reason, stay tuned and like, share and subscribe. Bye bye.